ये कुत्ता मजे से हड्डी चबा रहा था कि तभी उसके पीछे से एक अंडा निकलता है। कुत्ता अंडा को सूंघता है, तभी अचानक से चूजा निकल जाता और मम्मी मम्मी बोलने लगता। फिर बहुत सारे अंडों से चूजे निकलकर कुत्ते को मम्मी मम्मी बोलने लगता है। कुत्ता पीछे खिसककर जाली को फांदकर बोलकर मजे से जाने लगता है, लेकिन चूजे जाली से ही निकलकर कुत्ते के पास आ जाता है। फिर कुत्ता, ये क्या हो गया? सारे चूजे कुत्ते के पीछे पड़ जाता। तभी वहाँ एक झींगुर आ जाता है। बाप रे! सारे चूजे झींगुर को पकड़ने चला जाता है। कुत्ता निकल लेता। इधर सारे चूजे, एक चूजा झींगुर को खा लेता तो वह कूद के कुत्ते को, कौन है बे? झींगुर निकल जाता तो कुत्ता, ओ भाई ये क्या है? ये चूजा रोने लगता है तो कुत्ता इसे चुप कराने लगता। आगे पार्ट 2।